फ्रेंड्स आज मैं आपको पावर प्रॉब्लम इन प्रिंटर एम सिक्स जीरो फोर को कैसे रिपेयर करते हैं इसका तरीका बताऊंगा ये हमारे पास एक प्रिंटर एस का एम सिक्स जीरो फोर है ये देखें अब हम इस प्रिंटर को खोलेंगे और प्रॉब्लम को रेडिकेट करेंगे ये देखें ये हमने इसका साइड कवर उतार दिया है अब बैक कवर जो है वो हम उतार रहे हैं ये साइड व्यू है मेन बोर्ड का ये बैक साइड हमने इसकी उतारी है ये अब हम इसकी जो फ्यूजर है उसको रिमूव कर रहे हैं ये देखें ये हमने रिमूव कर ली है हमने इसका जो मेन बोर्ड है ना वो एक्चुअली उतारना है ताकि प्रॉब्लम को रिजॉल्व करें इसके लिए ये इसके साइड के जो स्क्रू है वो हम खो रहे हैं ये देखें इसी तरह हमने इसका जो साइड कवर दूसरी साइड का है वो भी हमने खोल लेना है वो भी हमने रिमूव कर लिया है ये देखें वीडियो को देखने के साथ साथ आप मेरे चैनल को लाइक कर दें सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें ताकि आपको नई अपडेट्स मिल सके ये देखें अब हम इसका जो सप्लाई बोर्ड है उसको हमने रिमूव कर लिया है और अब हम इसकी जो सप्लाई सेक्शन है उसको चेक कर रहे हैं जो इसके ट्रांसिस्टर है वो देख रहे हैं क्योंकि सप्लाई जो है वो शार्ट नजर आ रही है ये विये की मदद मतलब से हम ये जो फार्टी ट्रांसिस्टर है इनको रिमूव करेंगे ये देखें ये हमने फार्टी ट्रांसिस्टर रिमूव कर लिया है ये देखें ये ट्रांसिस्टर जो है वो खराब हो गया है अब हम इसकी जगह नया ट्रांसिस्टर जो है इधर सप्लाई में लगा देंगे ये देखें ये हमने ट्रांसिस्टर लगा दिया है अब इसको अच्छे तरीके से सोल्ड कर रहे हैं अब हमने प्रिंटर को बंद कर लिया है और इसको हम टेस्ट पेज दे के देखेंगे ये देखें हमारा प्रिंटर पावर ऑन हो गया है इसकी मत सप्लाई जो है वो ओके हो गई है अब हम इसको टेस्ट पेज दे के देखेंगे ये देखें इसने टेस्ट पेज निकाल दिया है इसका मतलब हमारा प्रिंटर ओके कंडीशन में है इफ यू लाइक माय वीडियो लाइक इट एंड सब्सक्राइब माय चैनल थैंक यू